हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल प्रदीप इलेक्ट्रॉनिक वर्क में। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं, आज हमारे पास एक नेक बैंड रिपेयर किया लिया आया है। तो इसमें प्रॉब्लम जो आ रही है, तो देखिए इसका एक साइड का जो स्पीकर है वो यहाँ से उखड़ गया है, और ये जो दूसरे साइड वाला स्पीकर है ये वाला, इसमें भी कस्टमर ने बताया कि इसमें साउंड नहीं आ रही है। तो आज हम इसे रिपेयर करेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम जो है इसे खोल लेंगे। सबसे पहले इसे रिपेयर कर लेते हैं। हम इसे रखते हैं साइड में। तो चलिए जल्दी से इसे जो खोल लेते हैं। खोलने के लिए आप किसी भी बारीक चीज़ का उपयोग कर सकते हैं यहाँ पर। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव और नॉलेजेबल होने वाली है, तो वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। और जो हमारे नए व्यूवर्स हैं उनसे रिक्वेस्ट है, अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाकर ऑल पर सिलेक्ट कर दीजिए, ताकि ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो देखिए यहाँ पर हमारा जो स्पीकर में जो यहाँ पे जो है जॉइंट लगा हुआ है। तो सबसे पहले हम इस जॉइंट को यहाँ से ओपन कर लेंगे। तो देखिए हमने जो जॉइंट में हमारा टेप लगा हुआ था उसे हमने खोल लिया है। तब यहाँ पे हम इसे चेक करेंगे कि हमारा स्पीकर चालू है या नहीं। तो चेक करने के लिए मैं यहाँ पर जो है कंटिन्यूटी टेस्टर का यूज़ कर रहा हूँ। तो दोनों वायर पर इस टाइप से लगा कर देखेंगे। अगर हमारा कंटिन्यूटी टेस्टर जल जाता है तो इसका मतलब ये है कि हमारा स्पीकर सही है। तो देखिए हमारा कंटिन्यूटी टेस्टर जो जल रहा है और हमारे स्पीकर से जो है खरखराहट की आवाज़ आ रही है। इसका मतलब ये है कि हमारा स्पीकर तो बिल्कुल ठीक है। प्रॉब्लम हमारी जो इस स्पीकर में आवाज़ न आने की ये है, इस साइड से हो सकती है। तो हम इसमें जो है जैसे कि वैसे टेप लगा देते हैं। तो देखिए हमने इस तरफ जो है इसे मैं टेप लगा कर इसे जो है जैसे कि वैसा जो है फिटिंग कर दिया है। तो एक बार हम इसे ऑन करके भी देख लेते हैं, क्या शायद हमारी जो साउंड है वो आ रही हो। तो हम इसे ऑन करके देखते हैं। देखिए हमने ऑन किया, लेकिन जो हमारी साउंड जो है नहीं आ रही है। तो चलिए अब इस बटन वाली साइड को ओपन करके देखते हैं, क्या पता हमारे इस साइड से वायर निकल गया हो, जिस वजह से उस वाले स्पीकर में हमारी आवाज़ नहीं आ रही हो। चलिए जल्दी से इसे जो है ओपन करते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपका भी नेक बैंड अगर ख़राब हो गया हो तो हमारे चैनल पर जो है काफ़ी सारी नेक बैंड रिपेयर की वीडियो डली हुई है। आप चाहे तो उन वीडियो को जाकर देख सकते हैं, अपना नेक बैंड जो है खुद ही रिपेयर कर सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारे स्पीकर वाले वायर जो है इस साइड से निकल गया है। इसी वजह से जो है हमारे जो उस स्पीकर में जो आवाज़ नहीं आ रही थी। तो हमें इससे अब दोनों ही स्पीकर के वायर इस सर्किट में जोड़ने होंगे। इस साइड में जो हमारा इस साइड वाला स्पीकर लगता है वो यहाँ पर जुड़ेगा, और जो ये वायर टूटे हमारे ये हमारे यहाँ पर जुड़ेंगे। तो ये जो नेक बैंड है पहले भी कभी रिपेयर हो चुका है। तो देखिए यहाँ पर हमारा जो है यहाँ पर L+ और L- लिखा हुआ है। यहाँ पर हमें इन दोनों वायर को जोड़ना होगा। और इस साइड में हमारा R+ R- लिखा हुआ है, वहाँ पर हमारे इस वाले स्पीकर के वायर जुड़ेंगे। और साइड में यहाँ पर B+ और B- लिखा हुआ है, ये हमारे बैटरी के कनेक्शन है। बैटरी के कनेक्शन हमारे यहाँ पर भी है, तो यहाँ पर बैटरी के वायर लगे हुए हैं। तो चलिए इन दोनों वायर को यहाँ पर जल्दी से हम जोड़ देते हैं। तो देखिए हमने जो है दोनों ही स्पीकर के वायर को जो है जोड़ दिया है। और तो देखिए हमने इस तरफ वाले स्पीकर के वायर को भी जोड़ दिया है, और इधर वाले स्पीकर के भी दोनों वायर को जोड़ दिया है। तो चलिए अब जल्दी से इसे जो है फिटिंग करते हैं हम, फिर इसे ऑन करके देखते हैं। तो देखिए हमने जो इसे फिटिंग कर दिया है। तो चलिए मैं इसे ऑन करता हूँ, आपको इसके साउंड सुनाता हूँ। तो देखिए हमारा पावर ऑन हो चुका है। तो हमारे दोनों ही स्पीकर में काफ़ी अच्छे तरीके से आवाज़ आ रही है। तो फ्रेंड्स, हमारा जो नेक बैंड है ये रिपेयर हो चुका है। तो फ्रेंड्स, आपको ये हमारा वीडियो कैसा लगा? वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सिलेक्ट कर दीजिए, ताकि ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो थैंक यू फ्रेंड्स, वीडियो को फुल वॉच करने के लिए। तो मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू, धन्यवाद।